हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिल सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं birdscare चैनल और मैं हूं आपका दोस्त वसीम अहमद। आज सब भाइयों को बहुत बहुत मुबारक हो। हमारे चैनल पे 1000 सब्सक्राइबर हो चुके हैं। इसकी खुशी में एक सरप्राइज़ गिफ्ट मैं आप सब भाइयों में से किसी एक भाई को दूंगा, और भाई कौन होगा, कैसे उस पर आपने इम्प्लीमेंट करना है, इसके बारे में वीडियो के एंड पे मैं सारी डिटेल दूंगा। और उम्मीद करता हूँ आप आज ये वीडियो पूरी देखेंगे और वीडियो के साथ साथ आपको अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब भी करेंगे, दोस्तों के साथ शेयर भी करेंगे, अपना और अपने बर्ड्स का खूब ख्याल रखेंगे। और इससे पहले आज मैं अपना इंट्रो दूंगा कि मेरा नाम क्या है, मैं कहाँ से बिलोंग करता हूँ, बर्ड्स का शौक कैसे हुआ। तो चलते हैं बगैर कोई टाइम वेस्ट किए हुए टॉपिक की तरफ। और जैसा कि आप मुझे सब भाई मुझे जानते हैं और कुछ नए भी ग्रुप में होंगे या जो नए चैनल पे होंगे जिनके बारे में जो मुझे नहीं जानते, तो मेरा नाम है वसीम अहमद और मेरा ताल्लुक लाहौर शहर से है। और लाहौर शहर के एक इलाका है मुस्तफ़ाबाद, जिसे पहले का नाम धर्मपुरा है, वहाँ पर रहायश है मेरी। और मुझे बर्ड्स का शौक़ कैसे हुआ और किन किन भाइयों ने मेरी हेल्प की और किन किन भाइयों से मुझे बड़ा कुछ सीखने का मिला, तो उस बारे में हम बात करेंगे। तो सबसे पहले मैं अपने कुछ दोस्तों का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जिन्होंने मुझे इस शौक़ में मेरी हेल्प की। उनमें से पहला नाम आता है जाफ़र अंसारी साहब का, और उसके अलावा एक बड़े अच्छे दोस्त हैं जिनको आप भी शायद जानते होंगे, अफजल बिलाल, जो इस्लामाबाद में होते हैं। और इसके अलावा है आबद कुरैशी साहब, जो भी लाहौर में होते हैं। इन सब भाइयों का बहुत बहुत शुक्रिया, इन्होंने मेरी बड़ी हेल्प की। और जो मसले मसाइल मुझे फ़ेस हुए, जो प्रॉब्लम मुझे स्टार्ट में फ़ेस हुई, इन भाइयों ने की वजह से काफ़ी हद तक मसले हल हो गए। और बर्ड्स का शौक़ मुझे तो बचपन से, जैसा कि अक्सर लोगों को होता है बचपन से, और कुछ का शौक़ ज़्यादा होता है, कुछ का कम होता है। तो शौक़ मुझे कैसे स्टार्ट हुआ मेरा, इसके बारे में आज मैं डिस्कस करूँगा। हुआ ये कि एक दिन रेड आइज़ येलो कलर का बर्ड आके गिरा, और मिसेज़ मेरी ने उठा के वो घर पे ले आई, कमरे में अंदर ले आई, तो उसका ट्रीटमेंट शुरू कर दिया। और उसको हमने ट्रीटमेंट करने के बाद, दाना पानी खिलाने के बाद, उसको मैंने एक कार्टन के डब्बे में, यानी गत्ते के डब्बे में रख दिया। तो उसका फिर केज की ज़रूरत पड़ी, तो फिर मैं मार्केट से केज लेने गया, तो इतने में वापस जब केज लेके आया तो बर्ड एक्सपायर हो चुका था, जिसका बड़ा दुख हुआ। तो फिर केज खाली पड़ा था, तो मैं फिर बाद में एक रिंग नेक का बेबी उठा के ले आया मार्केट से। मार्केट वाले ने कहा जी कि ये रिंग, इसका भी ये बच्चा है, 1 साल के बाद करेंगे आ जाएगा, ये बातें भी करेगा। आहिस्ता आहिस्ता मेरा जो स्टार्ट हो गया शौक़, और शौक़ के साथ साथ फिर मैंने 1 से 2 बर्ड्स और लिए रिंग नेक के, फिर एक केज परचेज़ किया। जब रिंग नेक के 3 पीस हो गए तो केज छोटा हो गया, बर्ड ज़्यादा हो गए। फिर मुझे मजबूरन एक बड़ा केज लेना पड़ा। जो पहला मैंने केज लिया था 1000 रुपीज़ का, वो केज एल शेप का बना हुआ था, वो केज लिया, उसमें मैंने रिंग नेक छोड़ दिए। अब रिंग नेक का तो ये होता है कि साल 1.5 साल बाद उन्हें ब्रीड करनी होती है। तो एक दोस्त ने मशवरा दिया, उनका नाम है सुबहानी। तो उन्होंने मशवरा दिया, यार आप रिंग नेक की बजाय ऑस्ट्रेलियन तोते रखें तो उसका फ़ायदा ज़्यादा है, वो ब्रीड अच्छी करते हैं। तो मैंने कहा जी चलें वो रख लेते हैं। फिर हमने बर्ड्स परचेज स्टार्ट कर दिए करने, लेकिन स्टार्ट में बड़ी मुश्किलात हुई, और जो मुश्किलात हुई उसका बड़ा बैड एक्सपीरियंस रहा, जो सुन के समझ के बड़ा दुख भी होता है। और कैसे कैसे दोस्त हमारे हैं जो जो लोगों को बुरी तरह से चीट करते हैं। उनमें से एक 2-3 वाक़ये मैं छोटे छोटे शार्ट बता दूँ आपको। उनमें से एक वाक़या क्या हुआ कि मैं और मेरा एक दोस्त रात को, सर्दियों की रात को लेने बर्ड्स गए क्रीम ब्लॉक की तरफ। भाई का घर था, वहाँ पे घर पे गए, बड़ा अच्छा घर था माशाल्लाह। वहाँ पे हमने बर्ड्स लिए, बड़ा अच्छा सेटअप था। और उनसे हम उस वक्त 1000 रुपये का पेयर बजरी का लेके आए थे। एक रेड आइस फीमेल थी और पाइट का नर था, मुझे इसी तरह याद पड़ता है। दोस्त ने भी पेयर लिए, कुछ पट्ठे भी लिए हमने। और वो पेयर था जो फीमेल अंडे देती थी, लेकिन अंडे अनफर्टाइल कर देती थी। पता नहीं था, ले आए पेड़ उठा के और उससे ब्रीड ली, बड़ी ब्रीड आई। उससे ब्रीड किस तरह आई कि अंडे बड़े दिए, बच्चा एक निकला। पट्ठे लिए, पट्ठे भी छोड़ दिए, वो पट्ठे से बड़े हुए, मटकियाँ लगाई केज के अंदर, तो वो लड़ाई होगी, वो बड़ा नुकसान हुआ। फिर किसी ने मशवरा दिया कि आपने बर्ड्स रखे गलत जगह पे हैं, प्राइवेसी दें। इस तरह बस सिलसिला चलता रहा। फिर प्राइवेसी दी बर्ड्स को, और फिर सेटअप को बढ़ाया, और फिर चल काम चल पड़ा। एक जब स्टार्ट में बर्ड्स का शौक़ होता है ना, जब इंसान के पास बर्ड्स की ब्रीड ना आ रही हो, तो बड़ा वो नया नया शौक़ हो और बड़ा चाम होता है इंसान को कि ब्रीड फ़ौरन आए। जब ब्रीड ना आ रही हो तो फिर वो ब्रीडर पेयर लेने के पीछे भागता है। तो एक इसी तरह वाक़या हुआ मेरे साथ कि एक ब्रीडर पेयर का ऐड लगा नेट पे, मैं भागा गया उसे, और उसका क्रस्ट का बड़ा रेट था, बजरी क्रस्ट का।
तो देखा मैंने, वो तो आई थिंक 3000-3200 का था ऐड उसका, कि एक क्रस्ट का मेल और एक वाइट कलर की फीमेल और 3 चिक्स हैं साथ, फॉर सेल है। मैंने देखा जाके, इतना पता नहीं था, वो मैंने पेड़ उठा लिया उससे और 7 चिक्स भी ले लिए, मटकी समेत लेके घर आ गए। हमारे बड़े अच्छे बर्ड लवर, और उनका चैनल है बर्ड लवर के नाम से, बड़ा अच्छा चैनल है माशाल्लाह, बड़ा उससे कुछ सीखने को मिला। यानी कि आस्ता आस्ता अब एक स्टेज ये आ गई है कि हम कोशिश करते हैं कि अब इस बात को 4-5 साल गुजर चुके हैं, और कोशिश करते हैं कि जो मुश्किलात, जो तकलीफ़ें हमने बर्दाश्त की हैं, जो परेशानियाँ हमने बर्दाश्त की हैं, जो मिसहैप हमारे साथ हुए हैं, वो दोस्तों के साथ ना हो, नेक्स्ट लवर के साथ ना हो, फैंसियर के साथ ना हो। बड़ा नुकसान पैसों का, बड़ा नुकसान वक्त का किया, और सीखने को यही मिला कि आप जब भी लें, पट्टे लें, बड़े पेड़ मत खरीदें, और फिर थोड़ा सब्र रखें, तो अल्लाह पाक हेल्प करने वाला है, मदद करने वाला है, अल्लाह पाक करम करता है। तो फिर आस्ता आस्ता फिर मेरे एक भांजे ने मुझे मशवरा दिया कि मामू आप यूट्यूब पे चैनल बनाएं। फिर मैंने चैनल बना दिया, और आप सब भाइयों की मोहब्बत, सब भाइयों का खलूस के साथ साथ आप हमारे चैनल पे 1000 सब्सक्राइबर हो चुके हैं, और आप सब भाइयों का बहुत बहुत शुक्रिया। और इस खुशी के मौके में मैं चाह रहा हूँ कि आपको जो नए सब्सक्राइबर होंगे उनको, और जो पुराने होंगे उनको लिए एक गिफ्ट अनाउंस करूँ। और वो गिफ्ट क्या है, सरप्राइज़ गिफ्ट है। वो TCB का एक पेयर है, और जिसकी पिक्स मैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में जो बनाऊंगा 2-3-4 दिन बाद आपको दिखा दूंगा कि कौन सा पेयर है। वो पेयर मैं गिफ्ट करना चाह रहा हूँ किसी एक बंदे को। अब आपने, मेरे पास माशाल्लाह 1000 सब्सक्राइबर हो चुके हैं, अब इनमें से वो पेयर किसको मिलेगा, इसके लिए मैंने एक हल ढूंढा है। मैं ये कह रहा हूँ कि आप जो भाई इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में, ये जो भाई इस वीडियो के कमेंट में अपना नाम, नंबर और जो चैनल सब्सक्राइब किया हुआ है मेरा, उसकी पिक सेंड करेंगे, तो हम उनको इस लकी ड्रा में शामिल करते रहेंगे, और 1 मार्च को वो लकी ड्रा करेंगे इंशाल्लाह। और जिस भाई का वो नाम और नंबर निकलेगा तो उसको वो TCB का पेयर गिफ्ट कर देंगे। तो होप सो आपको ये जो मेरा एक नया सिलसिला मैंने स्टार्ट किया है, गिफ्ट देने वाला, मोहब्बत को बांटने का, और परचेजिंग, और जो भी सिलसिले चलते रहते हैं वो तो चलते रहते हैं लाभ के साथ साथ। तो मैं ये चाह रहा हूँ कि इस खुशी के मौके में अपने सब्सक्राइबर में से किसी एक लकी सब्सक्राइबर को TCB का एक पेयर गिफ्ट करूँ। तो उम्मीद करता हूँ कि आप सब भाई अपना नाम और फ़ोन नंबर और चैनल को जो सब्सक्राइब किया हुआ है उसकी पिक्चर मुझे कमेंट बॉक्स में सेंड कर देंगे, और जो मुझे कमेंट बॉक्स में तस्वीर, नाम और पिक्चर सेंड करेंगे और ये वीडियो पूरी देखेंगे, उनको मैं लकी ड्रा में शामिल कर लूँगा। तो इंशाल्लाह जो भाई इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में अपना नाम, नंबर और पिक्चर सेंड करेंगे चैनल के सब्सक्राइब की हुई की, तो इंशाल्लाह उसको, उन सबको मैं लकी ड्रा में शामिल कर लूँगा, और लकी ड्रा इंशाल्लाह 1 मार्च को करूँगा मैं। और जो भाई जिसका नाम निकलेगा उसको वो पेयर गिफ्ट कर देंगे। जब नाम निकलेगा उसको फिर कॉल कर लेंगे, और फिर जब वो भाई आएगा मेरे पास पेयर लेने के लिए, तो मैं फिर उसको उसकी वीडियो बना के अपने चैनल पे अपलोड कर दूंगा। उम्मीद है कि आपको आज की वीडियो अच्छी लगेगी। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, अपना और अपने बर्ड्स का खूब ख्याल रखें। अस्सलाम वालेकुम।